आज ढेर की पहुंच चुके हैं जी हम। नहीं यार, हम ढेर की पहुंचे हैं, अभी घर जा रहे हैं। कहाँ से आ रहे हैं? जेलम से आ रहे हैं। जेलम से आ रहे हैं माशाल्लाह। ओ भाई भी आपको सामने जो है ना एंग्रो का प्लांट है, सामने वाला बिल्कुल। बस एंग्रो यहाँ पे काम भी कर रही है। सर्दी आ नहीं रही, आ गई है। पोजीशन देख फ्रेंड्स, हम ट्रेन के अंदर जो है सखर के लिए बैठे थे। 6:40 पर ट्रेन जो है सदिकाबाद प्लेटफॉर्म में पहुंच गई थी। 7:19 हो गए। अभी तक जो है ना रास्ते में इस तरह के व्यू आ रहे हैं। आपने गुजारा करना, देखना जरूर है वीडियो को। सामने जो आप देख रहे हैं ना, ये इलाका भी रहती है। उसका स्टेशन का नाम जो है ना, इसी इलाके की वजह से जो है ना मशहूर है। रेती स्टेशन का नाम है, ठीक है। तो ये सदिकाबाद से रेती तक का जो है इनका जो सफ़र है, सदिकाबाद से रेती तक का 20 मिनट का 20-22 मिनट का जो है तकरीबन जो है फ़र्क है, ठीक है। तो ये देख रहे हैं आप सामने सारा टोटली जो है ना ज़मीनें बंजर है। ये देख रहे हैं रेती है सारा टोटल। सामने सरकारी स्कूल नज़र आया। इतनी देर में जो है ना सरकारी स्कूल एक ही नज़र आया पूरी रेती के अंदर अभी तक। सदिकाबाद स्टेशन के साथ साथ जो है ना लाइनों के साथ साथ आपको 3 से 4 स्कूल जो है लाइनों के साथ साथ थोड़े से वक्फे में नज़र आएंगे आपको। तालीम की बहुत ज़्यादा कमी लग रही है यहाँ पर। सामने देख रहे झोंपड़ी बनी हुई सामने नज़र आ रही। सामने जो है ना ये इन्होंने ज़मीन पर पानी लगाया हुआ, वो देखिए आप। हो नहीं है अपना मंडी तो नहीं लगी सर जी। यार एक ही स्टेशन है रेती। और रेती की हालत देखिए यहाँ से नहीं आ रहा। चाय वाला नहीं, पापड़ छपड़ खाने हैं। रोटी तो बहुत दूर है, अभी 1.5-2 घंटे का है। वहाँ से ले, वहाँ ढेर की है। हमें छोड़ो, खोलो खोलो खोलेंगे।
आज डेर की पहुंच चुके हैं जी हम। नहीं यार, हम डेर की पहुंचे हैं, अभी घर जा रहे हैं। कहाँ से आ रहे हैं? जेलम से आ रहे हैं। जेलम से आ रहे हैं, माशाल्लाह। ओ भाई भी आपको सामने जो है ना एंग्रो का प्लांट है, सामने वाला बिल्कुल। बस एंग्रो यहाँ पे कम भी कर करना है। चले भी अगे हमने मिल गया जी। वो जो दिलेर थे ना 7-8 ले गए थे, बाकी को लग गया था। हम इसके अंदर आने वाला हम जो 3 जने थे ना, जो उसको जाना थे तीनों वापस चलाया बंदा दौड़ रहा था, बंदा का यहाँ पर भी साफ था यार। एंग्रो वाला नहीं लगी हुई सिरा सारी देखा थे मेरे को छाने दे एंग्रो के लिए। सुपर स्टेशन है, पानी नहीं है। पानी मिला नहीं। ये ना देख टैंकी देख बेचारी। टैंक पन्नो अकल भी है ना, पन्नो अकल में ले लीजिएगा। पन्नो अकल पानी कहीं नहीं। वो देख, वो मजे कर रहे हैं परिंदे। अरे ये देखो पानी कितना है। ये परिंदे मजे कर रहे हैं। ये रोटी शक्कर का तो स्टॉप है बड़ा आगे। हाँ रोटी तो रुकेगी कब? ये नहीं आगे आगे पन्नो अकल भी है यार। अगर रोटी तो है ना, रोटी आगे ये स्टे करेगी। अभी पन्नो अकल आना पहले यार। लाहौर से क्रॉस किया था, चलते गाड़ी बंदे ने खुद को फेंक दिया। साल लगा दी। हाँ तो यार वीडियो बनाने से किया। वीडियो रात के टाइम कहाँ से मोबाइल ले आता। तेज चल रही थी ट्रेन। हाँ जैसे चल रही थी ऐसे। बारिश चाल क्यों लगी? कौन सा पिछले वाले गेट से चलाने लगा, पता नहीं क्यों है। मेरा ख्याल उसमें उतरना स्टेशन छोड़ के आया था शायद, उसी वजह से। हाँ शायद इसी वजह से वो जैसे ये भी स्टेशन छोड़ के आए, ऐसे ही छोड़ के आए, ऐसे ही ऊपर को फेंक दिया। बच्चा हाँ जी क्या हुआ? ये एंग्रो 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 क्या बनता है सर? खाद। ये एंग्रो खाद वगैरह बनती, खाद खादे वगैरह फसलों में डालने ना खाद। यूरिया होगी, इस तरह की खादें बनती हैं यहाँ। वो देखो पूरी उसका प्लांट है बड़ा जबरदस्त। केमिकल वाला पानी है सारा। इसका एंगो का जो केमिकल वाला पानी है ना, यहाँ पर खारिज करते हैं सारा। यहाँ पर ये देखो कानूनी है सारी। इंसानों की आखिरी आराम का
गंदा था पकड़ा वो। इसकी बना हुआ है इसकी किसकी हाँ ज़बरदस्त है। इसकी आगे थी हाँ, इसकी ऑलरेडी आगे थे, उसके अंदर कैप्चर हो गया है। मैं चंद दिन पहले आया हूँ। हाँ मैं गया था गुजरावाला से आया था। जलसा था और डायमंड में जो है ना 3 दिन का है। मीरपुर मचेलो